ये पफ थ्रोटेड वार्बलर है। इसका गला देख सकते हैं आप, थोड़ा पफी-पफी रहता है, इसलिए पफ थ्रोटेड वार्बलर कहते हैं इसे। ये मीडियम साइज़ के वार्बलर्स होते हैं। ब्राउन स्टीक इनकी अपीयरेंस होती है। जंगल की झाड़ियों के अंदर रहते हैं। कॉमनली देखा जाए तो इनकी आवाज़ ज़्यादा सुनाई देती है और विजुअल अपीयरेंस इनकी थोड़ी कम है। हिंदी में इसे झाड़ी फुदकी कहते हैं। ये जो पेड़ होते हैं, लैंटानास वगैरह रहते हैं, उनकी जड़ होती है, उनसे थोड़ा-सा ही ऊपर नेस्ट वगैरह बनाते हैं। ग्राउंड पे फॉरगेजिंग ज़्यादा करते हैं। जैसे